बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं आबिर टीवी 0786। ये वीडियो हम टाइमिंग चेन के टॉपिक पे बना रहे हैं। जो आवाज़ आप सुन रहे हैं, ये आवाज़ आपको आ रही है, ये टाइमिंग चेन की आवाज़ है। इसी वीडियो के अंदर आपको हम इसकी टाइमिंग चेन की नुकसान और फ़ायदे की बात बताएंगे। आप शुरू से लेकर एंड तक हमारे साथ जमे रहना। इंशाल्लाह आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी और बहुत बेहतरीन लगेगी। जैसे कि आपको मैंने बताया टाइमिंग चेन की आवाज़ के बारे में। अब सबसे पहले हमने ये नट खोलना है इसका, बैक नट का, इस तरीके से, जिस तरीके से ये मैंने गोटी फंसाई हुई है, इस तरीके से नट खोलना है। उसके बाद हमने इसको हथौड़ी की मदद से इस तरीके से बाहर लेके आना है। उसके बाद हमने ये मेटल प्लेट के दो स्क्रू होते हैं, ये सामने जो आपको नज़र आ रहे हैं, ये दोनों स्क्रू ये खोलने हैं हमने सबसे पहले। उसके बाद जितना भी प्रोसीजर है हम आपको बता रहे हैं क्या क्या होगा इसके अंदर। सबसे पहले हमने ये स्क्रू खोलना है। ये थोड़ी सी हथौड़ी की चोट के साथ, इससे क्या होता है, नट ढीले हो जाते हैं। ये नट ढीले हो गए। इसको भी इस तरीके से चोट मारनी पड़ेगी हल्की सी, नट ढीले हो जाएंगे। ये इजी हमने नट खोल लिए। ये प्लेट हमारी बाहर आ गई पेचकस की मदद से। ये हमने प्लेट को ऊपर रख दिया और ये आपको हम दिखा सकते हैं बिल्कुल ही जो है ये टाइमिंग चेन, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल ही ढीली हो चुकी है। उसके बाद हमने ये टाइमिंग के नट खोलने हैं तीनों। ये आगे के जो तीनों नट हैं ये हमने खोलने हैं। जैसे कि आपने देखा, ये हमने टाइमिंग के नट खोल लिए हैं। अब सबसे पहले ये हमने तीनों नट खोलने हैं इसके। उसके बाद हमने एक मेन नट होता है इसका, रूलर रबड़ का, वो जो हमें आपको दिखाएंगे, वो नट भी आप देख लेना। ये वीडियो बनाने का हमारा मकसद यही है, आपकी गाड़ी के अंदर ऐसी कोई आवाज़ है, आप चलें खुद कर नहीं सकते हैं तो आप देख के तजुर्बा भी हासिल कर लेंगे। ये भी आपके लिए बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि किसी भी मिस्त्री के पास जाके आपको कोई भी तकलीफ़ ऐसी नहीं होगी। ये किस चीज़ की आवाज़ है, किस चीज़ की नहीं है। ये रूलर रबड़ का बोल्ट है, ये बीच में इसके रबड़ होती है, ये रबड़ भी होती है इसके बीच में। हमने टाइमिंग चेन निकालनी है इस तरीके से, जैसे आप देख रहे हैं। ये टाइमिंग चेन हमने निकाल लिया। अब ये रबड़ किस मदद से निकालनी है, पेचकस की मदद से निकालना है हमने। उसके बाद ये टाइमिंग चेन डालनी है इस तरीके से ऊपर से। आपने वीडियो के अंदर शुरू से लेके एंड तक ही रहना है। जो आप एंड तक रहेंगे तो आपको टाइमिंग चेन डालने का पता पड़ेगा किस तरीके से डाली जाती है। और इसी वीडियो के अंदर हम आपको स्टार्ट करके भी दिखाएंगे किस तरीके से डल रही है टाइमिंग चेन और किससे काम हुआ है इसका। ये रबड़ हमने डालनी है। पहले हमने थोड़ा सा इस पट्टी को ऐसे दबाना है, उसके बाद हमने ये रबड़ जो है इस तरीके से अंदर डालनी है। तो थोड़ी सी इसको चोट मारनी पड़ेगी। ये आ गई। अभी इसका रबड़ का तरीक़ेकार बिठाने का अंदर ये बोल्ट के अंदर ये है, हमने सबसे पहले इस तरीके से अंगुली देनी है, एक यहाँ से ये बोल्ट यहीं रखना है। उसके बाद हमने ये दूसरी अंगुली डाल के इसको यूँ बीच में सेंटर में लेके आना है। सेंटर में लाने के बाद ये हमने ये बोल्ट थोड़ा हिला के डाल देना है। बड़ा इजी बोल्ट डल जाता है, इसमें कोई परेशानी की आपको ज़रूरत नहीं होगी इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। ये आपने देखा, ये भी लग गया। अभी हमने मैगनेट को लगाना है इस तरीके से, ये बिल्कुल जैसे पहले हम आपको प्लेट भी लगा देते हैं। ये प्लेट हमने लगानी है इस तरीके से।
थोड़ी सी हमने किसी चीज़ की मदद से इसको ठोकना है प्लेट को। इस तरीके से जैसे आपने देखा ये प्लेट थोड़ी सी आउट बैठ गई थी, इसलिए हम इसको ठोक के थोड़ा अपनी जगह पे बिठा रहे हैं। ये बिल्कुल अपनी जगह पे आ गई है। अब स्क्रू लगाने हैं हमने इसके वापस ही प्लेट के। इतनी कोई इसमें उस्तादी की बात नहीं होती है, थोड़ी सी तजुर्बे की बात है। थोड़ा सा आप तजुर्बा ले लें तो बआसानी काम हो सकता है आप गाड़ी का। अभी हमने ये मेगड़ बिठाना है। आपने सबसे पहले तो ये जो निशान आप देख रहे हैं, ये निशान जो पीस के ऊपर लगा हुआ है, ये मेगड़े के ऊपर निशान है। इस तरीके से हमने इसको यहाँ टॉप पे रख के जो है दोनों को बराबर रख के फिर हमने आगे की टाइमिंग मिलानी है। आगे की टाइमिंग में हम आपको दिखा लें, थोड़ा वीडियो आगे करीब लेके आएँ मोबाइल को। ये निशान भी आप देख रहे हैं और ये निशान भी आप देख लें, ये दोनों हमने बराबर रखना है इसके यहाँ से भी, क्योंकि ये बराबर नहीं होंगे तो गाड़ी में मिसिंग आ सकती है या गाड़ी वाल टेढ़े कर सकती है, दोनों में से एक बात करेंगे। ये आपने निशान देखा, ये तो दोनों बराबर आ गए। अभी हम आपको ये निशान दिखाते हैं। ये आपने तो आगे का निशान जो है बिल्कुल ही आउट हो चुका है, तो हमने एक दांता सिर्फ इसका निशान ऊपर करना है। अब हमने इसका निशान किस तरीके से ऊपर करना है, इसको पेचकस की मदद से सिर्फ इतना घुमाना है, ये ऊपर आ गया, ये ऊपर आ गया, ठीक है। अभी आपको मैं जैसे कि आपको मैंने सारी वीडियो दिखाई थी इसके अंदर। अभी हमने गाड़ी स्टार्ट कर ली है, फाइनल कर दी है। अब आवाज़ सुन सकते हैं आप, पहले से आवाज़ इसकी बिल्कुल खामोश हो गई है। तो हम उम्मीद करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये वीडियो हमारी आपको अच्छी लगी होगी। और आप हमारी वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइबर करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।